अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ये रेलवे स्टेशन हमारी इंडस रेलवे स्टेशन है कि आज मैंने सोचा कि इधर ही रेल फैनिंग कर ली जाए, तो आओ रेल फैनिंग की तरफ बढ़ते हैं। अगर शुरू करने से पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। इसका पिछला तो हाँ गाइज, ये है मियांवाली एक्सप्रेस को प्राइवेट किया जा रहा है। ये लगा हुआ है SSR कंपनी को दिया जा रहा है। 9 इकॉनमी क्लास हैं, एक लोअर क्लास है, 11 क्लासेस हैं। इसमें खाने पीने की अशिया, सफाई का खास ख्याल है। टिकट गाड़ी यहाँ से सिर्फ 2 ट्रेन्स चलती हैं। यहाँ से सिर्फ 2 ट्रेन्स चलती हैं। ये इसकी बैक साइड है। इतनी कह रही है गाड़ियाँ चलनी। इधर छोटी लें माड़ी से बनू वाली हो, आपको सामने छोटी प्लेट गाड़ी की पटड़ी दिख रही होगी। ये अब काफ़ी वीरान रहता है स्टेशन। इसमें सिर्फ 2 ट्रेन चलती हैं। ये इसके टैंकी भी लगी हुई है, आप देख सकते हैं। और ये आपको सामने जो पहाड़ नज़र आ रहे हैं वो दरिया माड़ी इंडस कलाबाग हैं। अज़ाने मगरिब हो रही हैं। ये माड़ी इंडस अभी अच्छी हालत में मौजूद है। आज मियांवाली एक्सप्रेस को लीड कर रहा है, जो कि अभी ऑफ है। ये माड़ी इंटर स्टेशन अभी अच्छी हालत में मौजूद है, तो ये डब्बा दिया गया है माड़ी इंडस को। अभी ये मियांवाली एक्सप्रेस सरकारी है, इसको
भाई सरकारी है, इसके हालात अच्छे नहीं हैं, इसके डब्बे कम आ रहे हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और इसके लॉको के पास हम पहुंच गए हैं। आज इसको लीड कर रहा है 4906, हाँ, GMU 15। ये भी अंग्रेज़ों के ज़माने के बने हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। अभी भी अपनी जो है ना वो रखे हुए हैं। और ये थोड़ा प्लेटफार्म हुआ करता था पहले, जो हुआ करता था ना, ये पहले प्लेटफार्म हुआ करता था, अब नीचे बैठने की जगह हुआ करती थी। अब इसको भी वो कर दिया गया, बैंडेड कर दिया गया इसको। अब इसके ऊपर दीवार डाल दी गई है। और हम पहुंच गए हैं कैरेज के पास, और माड़ी इंडस का बोर्ड भी आ गया है आखिरी। हाँ, तो ये आप देख सकते हैं, ये और वो है कैरेज स्टाफ, वो आप सामने देख रहे हैं। कैरेज स्टाफ देख रहे हैं, तो ये आप देख सकते हैं। ये अब मैं नीचे उतर रहा हूँ। ये अब मैं ये पटड़ी पे आ गई हूँ। ये है इसकी लूप लाइन और इसकी है ये मेन लाइन। तो सामने मेरे मामू जा रहे हैं। तो इधर दो लोग खड़े हुए होते हैं, एक दूसरी गाड़ी को लीड करके जाता है, वो उसका नाम है रेल का। वो जो हमारी इंडस मुझे से उम्मीद अटक है सिटी कि तक आपको चलती इस है। वीडियो में मज़ा आया होगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। नए एपिसोड के साथ